हाय फ्रेंड, नमस्कार। मेरा चैनल टच रितेश पे आप लोगों को स्वागत है। आज हम लोग सीखने वाले हैं कि आप जो है अपना वीडियो में कैसे आप साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। साउंड इफेक्ट यानी कोई भी जोक हो गया, कोई मजाक हो गया, ठीक है, इस तरह का साउंड इफेक्ट बोलने वाला साथ और म्यूजिक के साथ, ठीक है। तो यह जो है आप अगर ब्लॉगर होंगे, इंस्टाग्राम चलाते होंगे, यूट्यूब चलाते होंगे, फेसबुक चलाते होंगे, आप वीडियो बनाते होंगे, तो आपको जो है उसमें एक तरह का आपको जो है ना इफेक्ट आपको बहुत आवश्यकता होती है, ठीक है। अब बहुत आप वीडियो में देखे होंगे कि इस तरह का इफेक्ट बन रहे हैं, लेकिन कैसे बन रहे हैं आपको अभी तक जानकारी अगर नहीं होगा, ठीक है। अगर होगा भी तो उसको और बेहतर हो जाएगा। इसमें कुछ मैं अलग भी बताने वाला हूँ, जिनका जानकारी है उनको लिए भी। तो आप जो है वीडियो में बने रहिएगा, कहीं आप लोग स्किप नहीं करिएगा। मैं आप लोग को लेकर चलता हूँ स्क्रीन पर। हाय फ्रेंड, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे हम आ गए हैं स्क्रीन पे। स्क्रीन पे आने के बाद जो है पहले मैं आप लोग का जो डाउनलोड करके मैं रखा हूँ, ठीक है, कॉपीराइट फ्री होता है ये, तो इसे मैं सुना देता हूँ कि किस तरह से यह साउंड इफेक्ट मेरा डाउनलोड है, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे इस तरह से इसका साउंड हो गया, ठीक है। इसी तरह से आपका जो है काफ़ी आप जो है ना बोलने वाला भी साउंड आपको मैं सुना देता हूँ, वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये सेम था। और उसके बाद इसको देखिए आप अब इस तरह से आप देखते होंगे कि आपका बीच में अगर मान लीजिए कोई आप व्लॉगर हैं, ठीक है, और आप जो है इस तरह से आप अपना साउंड इसमें लगा सकते हैं बीच में, जो कितना इंटरेस्टिंग होता है और कितना ट्रेंडिंग होता है, ठीक है। तो इस तरह से आप डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। और डाउनलोड करने के बाद ये फाइल में आ जाता है। तो सबसे पहले मैं आप लोग का चलता हूँ गूगल क्रोम, जो भी है आप खोल लीजिएगा गूगल क्रोम में, और उसमें आपको क्या सर्च करना है मैं आप लोग को बताता हूँ। इसमें लाकर आपको सर्च करना है, ठीक है। ये देख पा रहे होंगे माई इंस्टेंस, इसे आप सर्च करेंगे, ठीक है। सर्च करने के बाद आप इसमें देख पा रहे होंगे काफ़ी इसमें आ जा रहा है, माई इंस्टेंट आ जा रहा है, साउंड इफेक्ट आ जा रहा है, ठीक है, मोमेंट साउंड बोर्ड आ जा रहा है, ठीक है, द लार्जेस्ट इंस्टेंट साउंड आ जा रहा है, डाउनलोड साउंड बोर्ड आ जा रहा है, ट्रेंडिंग इन नगेरिया, ठीक है। तो इस तरह से काफ़ी जो इसमें आ जाता है, ठीक है। तो इसमें आपको अलग अलग भी आप कर सकते हैं, ये मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा अलग अलग करके। सबसे पहले जो ऊपर में आप इंटरफेस देख रहे हैं ना, माई स्टैंड्स, इसे आप खोल लेंगे, ठीक है। इसे जब आप ऑन करिएगा तो देख लीजिए काफ़ी इसमें आपका जो है आ जा रहे हैं। अब इसे कैसे डाउनलोड करना है, कैसे सुनना है, मैं आप लोग का एक एक करके मैं करता हूं। आप लोग जो है वीडियो को कहीं स्किप नहीं करिएगा मेरे दोस्तों। और मेरे चैनल को लाइक नहीं किए होंगे तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। काफ़ी जो आपका वीडियो एडिटिंग के रिलेटेड हो गया या फाइनेंस से रिलेटेड हो गया, अर्निंग से रिलेटेड हो गया, मेरे पास वीडियो आते रहता है। और वो टॉपिक पर आता है मेरे दोस्तों जो आपको ज़रूरत होता है, ठीक है। आप परेशान होते हैं और वो टॉपिक पर मैं कोशिश करता हूँ, ठीक है। मैं भी एक क्रिएटर्स हूँ और पूरा मैं भी मेहनत करता हूँ इसके ऊपर, ठीक है। और काफ़ी मैं आसान तरीका लाता हूँ जो मेरे दोस्तों, मेरे ऑडियंस को सपोर्ट हो सके, ठीक है। तो सबसे पहले जो है मैं इसमें देख लेता हूँ किस किस तरह से है, तो इसको मैं ऑन करके देखता हूँ। देख लीजिए इसमें आपका इफेक्ट इस तरह से इफेक्ट आप कहीं भी लगाते हैं ना, कोई चीज़ अगर मान लीजिए आप दिखाना चाह रहे हैं, ठीक है, आप ट्रेंडिंग वाले में, तो इस तरह से आप जो है साउंड आप डाल सकते हैं, ठीक है। आप ब्लॉगर हैं, कहीं आप अगर कुछ चीज़ों को मतलब एक अलग तरीका से मतलब शॉर्ट करके दिखाना चाह रहे हैं कि ये देखिए मेरे दोस्तों ये क्या हुआ, ठीक है, तो ये इसमें एक आवाज़ आ जाए कितना अच्छा रहेगा। ये आवाज़ कहाँ से आता है, यहाँ से आता है, ठीक है। अब ये देख लीजिए, अब इसमें भी काफ़ी इस तरह से ट्रेंडिंग वीडियो आप लोग देखे होंगे, जो कोई भी वीडियो का कट में मिल जाएगा आप लोग का, ठीक है। और लगता है कितना वीडियो को मतलब फैंटास्टिक बना देता है। मेन देखिए आप लोग का तो वीडियो बनाना नहीं, वीडियो बना लेते हैं, ठीक है। वीडियो बनाने के बाद उसमें इफेक्ट जो है ना, इफेक्ट बहुत मायने रखता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है फन इफेक्ट आप लोग का यहाँ काफ़ी मिल जाएंगे और इसमें अलग अलग इफेक्ट भी है। आप देख पा रहे होंगे, देख लीजिए ये कुछ अलग हो गया। अब ये देख लीजिए, अब इस तरह का इफेक्ट अभी कितना ट्रेंडिंग में चलता है, देखते हैं ना। काफ़ी अभी जो आप देख पा रहे होंगे काफ़ी इस तरह से अभी क्रिएटर्स काफ़ी हैं जो बनाते हैं, वीडियो भी शूट करते हैं, फिल्म भी शूट करते हैं। अब कुछ चीज़ में ये गुंडा का रोल में इस चीज़ का उपयोग कर लेते हैं, ठीक है। तो आप लोग इसका साउंड बहुत पहले से सुनते आते होंगे और ये चीज़ यहाँ से आप जो है कर सकते हैं। अब देख लीजिए इस तरह से है, काफ़ी हैं आप इसमें, ठीक है। लेकिन इसमें आपका लास्ट में इंड हो जाइएगा, यहाँ तो कहिएगा कि आपको इससे भी अधिक आप लोग का ज़रूरत पड़ेगा
तो आप सोचेंगे कि और हम कहाँ से डाउनलोड करें, तो काफ़ी इसमें मिल जाएंगे। देख लीजिए कितना मैं स्ट्रगल किया, कितना नीचे तक गया। अब देख, अभी देख लीजिए कोई भी आपका सीन अगर चेंज हो रहा है तो ये लग जाएगा, कितना अच्छा रहेगा। ठीक है, अब ये देख लीजिए। ठीक है, तो इसमें आप देख लीजिए काफ़ी फीचर्स इसमें जो है आप इसमें आप डाउनलोड कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे, बेहतर लगे। ठीक है, अब इसमें रहा कि हमको अलग अलग जो इंटरफेस आपको हमने डैशबोर्ड पर दिखा रहा था, तो ये देख लीजिए, ये जो माई स्टैंड हो गया, इसके ऊपर हमने क्लिक कर दिया। अब इसमें जो है ना एक से रिलेटेड आ जाएगा। देख लीजिए। ठीक है, अब मेरा जो नीचे हो गया साउंड इफेक्ट साउंड बोर्ड, अब इसमें हम देख लेते हैं इसमें क्या है। तो देख लीजिए दोस्तों, इसमें काफ़ी जो है ना हम लोग का मदद मिल जाता है, और मेन ट्रेंडिंग का यही टिप्स है। इससे अच्छा टिप्स और कुछ नहीं होता है। अगर हम ब्लॉगर हैं और हम अगर वीडियो बना रहे हैं अच्छा अच्छा, अगर हमको बीच में फनी डालना है तो इससे बेहतर और कुछ नहीं हो सकता है। इससे हम अगर ले लेंगे यहाँ से तो बहुत आसान हो जाता है। तो इसे हम आपको दिखा देते हैं कि डाउनलोड कैसे करना है। इसमें आपका शेयर का ऑप्शन दिख रहा है ना, ये दिल बना हुआ बीच में, ये कुछ सेटिंग जैसा दिख रहा है, तो ये शेयर का दिख रहा है ना, इसको शेयर पर आप लोग को क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद इसे डाउनलोड करने के लिए आपको अपना फाइल चूज करने के लिए आ जाएगा। तो यहाँ देख लीजिए, देखिए मेरा जिसे आ जा रहा है, मैं सर्च कर रहा हूँ ये माई फाइल सेव। ठीक है, इसके ऊपर हमने क्लिक कर दिया। अब जिस फाइल में हमको उसको सेव करना है उसको ऐसे हम क्लिक कर देंगे और यहाँ से जो है सेव कर देंगे। देख लीजिए यहाँ पे यह सेव हो गया। ठीक है, इसी तरह से हमको जितना ज़रूरत है उतना हम इसमें से साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर लेंगे। ठीक है, अब इसमें बोलने वाला जो साउंड है ना वो बहुत मज़ेदार आ जा रहा है, जो हम लोग काफ़ी आप लोग देखते होंगे कि अभी फेसबुक इंस्टाग्राम हो गया, ठीक है, यूट्यूब हो गया, इसके ऊपर कोई भी वीडियो बना, ब्लॉगर वीडियो या एक्शन वीडियो जो भी आ रहा है, जो क्रिएटर्स अभी बना रहे हैं, ठीक है, तो उसमें ये बीच बीच में ये कितना अच्छा से इफेक्ट लगाकर उस तरह से अपना रोल करके वह बना लेते हैं। ठीक है, तो ये साउंड हम लोग को बहुत ज़रूरत होता है। ठीक है, तो यहाँ से आप डाउनलोड करके क्लियर कर लेंगे। और इसमें आप लोग को मैं दिखा देता हूँ, इसमें आप नीचे आएंगे तो और अलग अलग कंपनी का भी है। ठीक है, अब यहाँ देख लीजिए, मेन यहाँ से तो हम ऊपर से डाउनलोड कर लेंगे। अब यहाँ पे दिख रहा है ना, इसको आप क्लिक कर दीजिए, इसमें भी काफ़ी आ जाते हैं। अब इसमें देख लीजिए, ये मेरा खुल गया। अब इसमें से अब जो है आप देख लीजिए, यहाँ भी देख लीजिए, तो इसमें भी हमारा काफ़ी मिल जा रहे हैं। अब इसमें से भी हम डाउनलोड कर लेंगे अपना, डायरेक्ट डाउनलोड का इसमें आइकन बटन बना हुआ है, हम यहाँ से क्लिक करेंगे, डाउनलोड कर लेंगे। अब इसको देखते हैं, यहाँ से हम इसे डाउनलोड कर लेंगे। ठीक है, आप लोग एक चीज़ जानते ही होंगे, ठीक है, कि जैसे कि हम बात किया कि ये सब साउंड इफेक्ट कॉपीराइट फ्री होते हैं। ठीक है, तो ये जो है ना, आपको तो सिर्फ साउंड नहीं डालना है ना, आपको कोई भी आप अपना अगर आप कुछ बना रहे हैं, सिखा रहे हैं, उसमें अभी आप देखते होंगे फिल्म का भी कटआउट लगा देते हैं लोग। ठीक है, तो इसमें क्या है कि आप एडिटिंग करना होता है, तो एडिटिंग में आपका ये सब आ जाता है। मान लीजिए आपका वीडियो म्यूट कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं, अगर 10-5 वीडियो आप बनाए हैं, 10 मिनट 20 मिनट 30 मिनट आधा घंटा, ठीक है, तो इस तरह से आपका जो है ना वीडियो में यह यूज हो रहा है। ठीक है, तो इसका ये क्राइटेरिया अलग हो जाता है दोस्तों। ठीक है, अगर मान लीजिए हम इसी को नहीं ना डाउनलोड कर करके हम पूरा अपलोड कर रहे हैं, ठीक है, कहीं भी फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, तो आप जो है यहाँ से काफ़ी अच्छा आप ले सकते हैं। अब इसमें अब नीचे आ जाने के बाद और हम देख लेते हैं, एक और आ जा रहा है, अब हम इसको खोल के देख लेते हैं। ठीक है, इसमें क्या क्या आ रहे हैं। ये देख लीजिए, तो ये जो है
हम लोग को कितना अच्छा अच्छा यहाँ पे मिल जाता है, और यहाँ से हम यूज करके और कितना अच्छा हम अपना वीडियो को बना सकते हैं। तो आई होप मेरे दोस्तों, मुझे खुशी है कि आप लोग को यह बहुत उपयोगी साबित हुआ होगा और बहुत अच्छा लगा होगा यह वीडियो, ठीक है। तो कृपया मुझे सपोर्ट करिए, ठीक है। अभी जो है काफ़ी हम इसी तरह से एडिटिंग वीडियो मैं बना रहा हूँ, डाल रहा हूँ, ठीक है। तो मेरा चैनल को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे दोस्तों। जय हिंद।